हेलो दोस्तों, हमने आज मंगाया है एचपी का कीबोर्ड। यहाँ से देख सकते हैं एचपी का वायरलेस कीबोर्ड मंगाए हुए हैं। यहाँ से अनबॉक्सिंग करने वाला भी इसका क्या है इसके अंदर में वो सब हम यहाँ से आपको दिखाने वाले हैं। सबसे पहले इसको हम ओपन कर सकते हैं। ओपन करेंगे। ओपन करेंगे इसको तो यहाँ से मिला हमें एक माउस। यहाँ से मिला हमें एक माउस और यहाँ से दो बैटरी मिला हुआ है। एक को यहाँ पे माउस में लगाना है और एक को उसमें कीबोर्ड। तो हमें यहाँ से देख सकते हैं कीबोर्ड भी मिला हुआ है। यहाँ से देख सकते हैं कीबोर्ड। यहाँ से कीबोर्ड मिला हुआ है हमें। इस कीबोर्ड साइड में रखते हैं। देख सकते हैं कितना अच्छा है। कितना कितना अच्छा कीबोर्ड है। यहाँ से देख सकते हैं आप। टाटा से ये हमें पड़ा था यहाँ। ये हमें पड़ा 1100 रुपये पड़ा यहाँ पे। ऑफलाइन मार्केट में जाके लिया हमें रायपुर से बाजार पे। तो ये हमें 1100 रुपये का पड़ा। बहुत अच्छा ही है। इसका चलो टेस्ट करके देखते हैं क्या है इसका। तो यहाँ से इसका बैटरी लगेगा ना। यहाँ से इसका बैटरी लगेगा। यहाँ से इसको खोल लेते हैं। इसको खोलने के बाद यहाँ से जो कि नॉर्मल वाली बैटरी होती है उसे यहाँ पे लगाना है। यहाँ से इसको ऐसे। ठीक है, हमने इसको अटैच कर दिया। उसके बाद इसको हम लॉक करेंगे। ठीक है, हमने लॉक किया और इसके अंदर में फिर से एक जादू निकलेगा। ठीक है ना, ट्रिक करिए। जैसे कि हमने इसको खोला और उसके बाद यहाँ से है इसका ओटीजी। ये वाला जो होता है इसका वाईफाई कनेक्ट, इसको यहाँ पे हम लगा देते हैं अपने लैपटॉप पे। ठीक है, हमने लैपटॉप पे अपना लगा दिया इसको। इसमें भी अपना बैटरी के यहाँ से कनेक्ट कर, यहाँ पे लगा है बैटरी को। इसको भी यहाँ से हमने लगा दिया। उसके बाद यहाँ से लॉक कर सकते हैं। ऑन हो गए। ठीक है, इसका बैटरी